Hello there, this is our first lecture on distributed operating system. In this lecture, we'll cover basics of distributed operating system, DOS, and the topic you can see on your computer screen right now. We'll discuss every point in this video. Okay, so before starting the discussion on distributed operating system, we should have some knowledge on operating system or computer network. I guess in previous semester, you had the subject of operating system. So I'm assuming that everyone came here after the detailed study on operating system. But still, we discuss some points on operating system. After that, we'll discuss the main subject, which is distributed operating system. So we'll start with introduction to operating system. So first point will be introduction to operating system. What is the operating system? Okay. After that, need of operating system. Why we use operating system? Okay. After that, the point is, what is distributed computing? So we know that we are going to study distributed operating system. So firstly, we should know what is distributed computing, what are the distributed systems. Okay, so next point is, why are the distributed computing system gaining popularity? Why the distributed operating system is so popular nowadays? We'll study this topic. After that, difference between DOS and other centralized system. So if already have some centralized system, then why we develop a distributed operating system? This point will be covered in this topic. Okay. After that, the main subject, introduction to distributed operating system, will cover at last. Okay. So we'll start with first slide, that is, what is operating system? So an operating system is a collection that manages computer hardware resources and provide common services for computer program. So you basically say that operating system work as a intermediator between the software computer program and the user. Okay, so you can say that the operating system is basically a system software which is actually reside inside the system, and it works as an interface between user and hardware. Okay. The next definition you can write like, our operating system is a collection of set of programs which manages all resources of the computer system. So we'll see this diagram. This diagram is explaining the architecture of operating system. Okay. So you can see that operating system is reside inside the system. These are the user, and this thing, whole thing, you can call it as a system. Okay, so operating system is providing interaction between these users and these devices. Okay, so let me explain you in very simple example. So you are going to a restaurant. हम लोग किसी restaurant में जाते हैं, and वहाँ पे जब आप order देते हैं, तो आप order किसे देते हैं? आप order देते हैं like waiter को, right? And waiter जाके जो आपका ऑर्डर है वो शेफ को देता है कि दिस इज द ऑर्डर ऑफ द कस्टमर, एंड जो कस्टमर है, जो शेफ है, वो पूरा ऑर्डर रेडी करता है, एंड आफ्टर दैट वो शेफ के वेटर के पास वो ऑर्डर डिलीवर कर देता है, राइट? वो जो वेटर है वो आपके पास आके वो पूरा जो भी आपने ऑर्डर किया था वो सर्व कर देता है. तो वो मैंने एक ले मैन की लैंग्वेज में आपको समझाने का ट्राई किया है. ऑपरेटिंग सिस्टम भी उसी तरह, जैसे वेटर ने एक इंटरमीडिएटर का काम किया, वैसे ही ऑपरेटिंग सिस्टम भी सिस्टम में एक इंटरमीडिएटर का काम करता है. इट रिसाइड इनसाइड द सिस्टम एंड वर्क एज अ इंटरमीडिएटर. ओके, फॉर एग्जाम्पल, यूजर वॉन्ट सम फाइल फ्रॉम हार्ड डिस्क. ओके, उसको कोई वर्ड फाइल चाहिए हार्ड डिस्क से. सो यूजर का जो रिक्वेस्ट है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो हार्ड डिस्क से जो भी उसको फाइल चाहिए वो उठा के यूजर के सामने प्रेजेंट करेगा. सो इट वर्क्स एज अ इंटरमीडिएटर बिटवीन यूजर एंड हार्डवेयर. ओके, इट सो इन दिस लाइन यू कैन सी दैट इट बेसिकली वर्क्स एज अ इंटरमीडिएटर बिटवीन यूजर एंड हार्डवेयर. ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ सिस्टम सॉफ्टवेयर विच इज बेसिकली रिसाइड्स इनसाइड द सिस्टम एंड प्रोवाइड्स इंटरेक्शन बिटवीन यूजर एंड hardware. Okay, so why we need operating system? The question arises, why we need operating system? Operating system ki zarurat hi kyun padti hai? Operating system ka kaam kya hai?
So the main question came in live. What is line? What is the need of operating system? What if operating system is not present in the system? How user can access the hardware and other process in the system? Okay. So, अगर operating system नहीं होता तो क्या होता? User have to write some program for accessing an hardware or any file in the system. यूज़र को क्या करना था? एक पूरा प्रोग्राम लिखना पड़ना था कि अगर उसको कोई भी हार्डवेयर एक्सेस करना है, कोई भी फाइल सिस्टम से राइट एक्सेस करनी है, तो उसको पहले एक प्रोग्राम लिखना पड़ेगा. आफ्टर दैट ही कैन एक्सेस द हार्डवेयर और फाइल. फॉर एग्जांपल, इफ अ यूज़र वांट अ प्रिंट वर्ड, यूज़र वांट टू प्रिंट अ वर्ड फाइल फ्रॉम द सिस्टम, देन ही हैज़ टू राइट अ होल प्रोग्राम फॉर प्रिंटिंग दैट पर्टिकुलर वर्ड फाइल. द code will be in machine language or any language. He have to write some program for accessing any file. Okay. So, agar usko print hi karna hota, wo ek program likhta, kaam khatam ho jata. But, agar, if user want to access multiple files at the same time, he has to write multiple repetitive programs for getting the access of that all different files or hardwares. So this will become become very complex. So that's why we need operating system. Okay. So for example, ये मैंने आपको एक printing का example दिया. Same time पे user को hardware CPU भी access करना है, after that IO devices भी access करनी है, सब कुछ access करना है. तो उसको पहले प्रिंटिंग के लिए प्रोग्राम लिखना पड़ेगा, उसको सीपीयू एक्सेस करना है उसके लिए प्रोग्राम लिखना पड़ेगा, कोई हार्डवेयर डिवाइस उसको एक्सेस करनी है वो लिखना पड़ेगा. सो इससे क्या हो जाएगा, आपको नंबर ऑफ प्रोग्राम्स जो हैं वो लिखने पड़ेंगे, रेपिटेटिव प्रोग्राम्स लिखने पड़ेंगे, इससे हर चीज़ बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो जाएगी. तो वो यूज़र को भी फ्रस्ट्रेट करेगी एंड मतलब पूरा जनरल वो हीट एक एमलेसली हीट जनरेट कर देगी. इसीलिए हमें क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत है. ओके, सो अगर हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है, विद द हेल्प ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़र कैन कन्वीनियंटली एक्सेस द हार्डवेयर और सिस्टम. यूज़र को बहुत इजी हो जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम में. ऑपरेटिंग सिस्टम इंटरेक्शन ऐसे करता है कि यूज़र को समझता नहीं है कि बीच में किसी इंटरमीडिएटर ने काम किया है, वो बहुत कन्वीनियंटली अपने हार्डवेयर या अपनी फाइल को एक्सेस कर पाता है. ठीक है. And the next point is, without this operating system, the platform being used wouldn't be able to function, okay? And it would just be collection of component generating heat aimlessly, okay? So example of the operating systems are Windows, Linux, iOS, Unix, Android. So, ये जो example है, ये operating system है, ये भी अलग अलग, Windows जो है वो अलग operating system है, Linux is a different operating system, iOS is a different operating system, Unix, Android, Mac, ये सारे जो हैं वो पूरे different different operating system है. So I am giving you the example of Windows. हम अपने laptop पे mostly क्या operating system use करते हैं? Windows, okay? So जो iPhones है उसमें जो Android operating system use होता है, that is iOS, okay? And the normal phones, Android phone जो है इनमें, Android जो है वो operating system use होता है. So क्या होता है? Like अगर iPhone के लिए कोई app बनी हुई है, वो जो access करेगी, वो operating system जो use करेगी, that will be iOS, ठीक है? और जो Android है, जो normal Android phones होते हैं, iPhone के अलावा जो phone होते हैं, वो लोग अपना Android phone use करते हैं. So कोई भी application जब develop होती है, तो वो ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग ही डेवलप होती है. लाइक iOS के लिए, iPhones के लिए iOS ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करके ऐप्स डेवलप की जाती हैं, एंड Android फ़ोन के लिए Android ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करके. Android में अलग इनके अलग अलग वर्जन्स भी आते रहते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो भी अपडेट होते रहते हैं. इट्स अ वेरी लेंथी टॉपिक. सो और विंडोज़ जो है मोस्टली हम लोग लैपटॉप में यूज़ करते हैं. विंडोज़ के फ़ोन भी आते हैं, बीच में बहुत ट्रेंड में भी आए थे, बट स्टिल नाउ विंडोज़ जो है as compared to iOS and Android बहुत ज़्यादा like फ़ोन में यूज़ नहीं होता है. ठीक है. After that, next slide is operating system's function. What are the function performed by operating system? Okay. So the first point is security. So how the operating system will provide the security? So the operating system provides or uses password protection to protect user and similar other techniques. It also prevent unauthorized access to program and user data.
हम ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प से पासवर्ड प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे कोई भी लाइक अनऑथराइज यूज़र जिसको पासवर्ड पता नहीं होगा उसको लाइक वो उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा। सो द नेक्स्ट पॉइंट इज प्रोवाइडिंग अ यूजर इंटरफेस। सो द ओएस एंड द मोस्ट कंप्यूटर्स एंड स्मार्टफोन्स प्रोवाइड एन एनवायरनमेंट विद टाइल्स, आइकन्स एंड मेन्यूज। दिस टाइप ऑफ इंटरफेस इज कॉल्ड अ ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बिकॉज द यूजर इंटरेक्ट विद इमेजेस थ्रू अ माउस, कीबोर्ड और टच स्क्रीन्स। ओके, सो बेसिकली जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एक यूजर इंटरफेस भी हमें बना के देता है, ताकि लाइक हम लोग माउस के थ्रू अपने पीसी को एक्सेस कर पाएँ, इमेजेस के थ्रू हम समझ पाएँ। तो पूरा जो ये प्रोसेस है ये ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू हमें लाइक प्रोवाइड होता है। ठीक है, दिस इज द नेक्स्ट पॉइंट। आफ्टर दैट द थर्ड पॉइंट इज मैनेजिंग द कंप्यूटर मेमोरी। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट इज मैनेजिंग द कंप्यूटर्स मेमोरी। द ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेजेस द प्राइमरी मेमोरी और मेन मेमोरी। ओके, सो मेन मेमोरी इज मेड अप ऑफ लार्ज एरे ऑफ बाइट्स और वर्ड वेयर ईच बाइट और वर्ड इज असाइन टू सर्टेन एड्रेस। ओके, सो क्या है जो मेन मेमोरी है वो लार्ज एरे ऑफ बाइट्स से और वर्ड से बनी होती है, एंड ये जो जो वर्ड्स हैं और जो बाइट्स हैं एक सर्टेन एड्रेस को लाइक ये असाइन होती हैं। सो मेन मेमोरी इज अ फास्टेस्ट स्टोरेज एंड इट कैन एक्सेस डायरेक्टली बाय द सीपीयू। ओके, फॉर अ प्रोग्राम टू बी एग्जीक्यूटेड इट शुड बी फर्स्ट लोडेड इन द मेन मेमोरी एंड द ऑपरेटिंग सिस्टम परफॉर्म द फॉलोइंग एक्टिविटी फॉर मेमोरी मैनेजमेंट। लाइक इट कीप्स द ट्रैक ऑफ प्राइमरी मेमोरी, विच बाइट ऑफ मेमोरी आर यूज बाय विच यूजर प्रोग्राम, मतलब कौन से प्रोग्राम कौन सा बाइट यूज कर रहा है, ये जो भी मैनेजिंग है मेमोरी की ये सारी जो है ऑपरेटिंग सिस्टम हमें हेल्प करता है, मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम का वो काम है। ओके, आफ्टर दैट द फोर्थ पॉइंट इज एरर डिटेक्शन एंड हैंडलिंग। ओके, सो एज द नेम इम्प्लाइज द ऑपरेटिंग सिस्टम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिटेक्शन ऑफ एनी टाइप्स ऑफ एरर ऑन बग that can occur while any task. Okay, the well secured operating system sometimes also act as a countermeasure for preventing any sort of breach to the computer system from any external source and probably handling them. Okay, so like operating system जब हम कोई काम कर रहे हैं और task में कुछ हमें error आ रहे हैं, ये सारे जो होते हैं वो operating system उनको detect भी करता है, and sometime कुछ ऐसे एरर्स होते हैं जो वो खुद ब खुद हैंडल भी कर लेता है और हमें उस एरर का आइडिया भी नहीं होता, वो ऑपरेटिंग सिस्टम विद इन द सिस्टम ही उसको पूरा हैंडल कर लेता है। ओके, अंडरस्टूड। सो द नेक्स्ट पॉइंट इज मैनेजिंग द हार्डवेयर। सो मैनेजिंग एन ऑपरेटिंग सिस्टम इज लाइक इंटरफेस बिटवीन अ कंप्यूटर यूजर एंड कंप्यूटर हार्डवेयर। Like we already studied that it works as an intermediator between operating system like user and hardware. So an operating system is a software which performs all the basic tasks like file management, memory management, process management, handling input and output, controlling peripheral devices. Everything is managed by operating system. Okay, so the last point is resource allocation. The operating system ensure that the proper use of all the resources available by deciding which resource to be used by whom, for how much time, all the decision are taken by operating system. Okay, so for example, अगर इसमें क्या होता है कि operating system ही decide करेगा कि कौन सा resource कितने time के लिए किस user के पास रहेगा, I mean he will set the priority, then which resource is used by which user for how many times. Okay, clear? So ये सारे जो functions हैं
ये ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू किए जाते हैं. ऑपरेटिंग सिस्टम करता है, आई मीन सिक्योरिटी वो प्रोवाइड करता है, यूजर इंटरफेस जो भी लाइक हमें स्क्रीन पे दिखता है दैट इज़ यूजर इंटरफेस, यू कैन से ग्राफिक यूजर इंटरफेस. आफ्टर दैट जो भी मेमरीज में मेमरी मैनेज होती है वो सारी ऑपरेटिंग सिस्टम करता है. आगे इस पर फुल हम लोग टॉपिक पढ़ने वाले हैं. आफ्टर दैट एरर डिटेक्शन एंड हैंडलिंग, जो भी एरर्स आ रहे हैं हमारे सिस्टम में, कोई भी टास्क हम कंप्लीट कर रहे हैं उसमें कुछ एरर आते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम उनको पहले डिटेक्ट करता है. आफ्टर दैट ही विल हैंडल द एरर. आफ्टर दैट मैनेजिंग द हार्डवेयर, जो भी हार्डवेयर हैं मैंने आपको पहले भी बताया लाइक इट इज़ अ इंटरेक्शन बिटवीन, ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ इंटरेक्शन बिटवीन यूजर एंड हार्डवेयर. सो मैनेजिंग द हार्डवेयर इज द टास्क इज डन बाय ऑपरेटिंग सिस्टम. लास्ट इज रिसोर्स एलोकेशन, कितना टाइम के लिए कौन सा रिसोर्स कौन से यूजर के पास रहेगा. ऑल द प्रायोरिटीज आर सेट बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, ओके. नाउ नेक्स्ट इज डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग. व्हाट इज डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग? सो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग इज अ फील्ड ऑफ कंप्यूटर साइंस दैट स्टडीज डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम. So here's the point comes, what is distributed system? A distributed system is a collection of independent computers that appear to its user as a single coherent system. Okay, distributed computing has become increasingly common due to advances that have made both machine and network cheaper and faster as a single coherent system. Okay, distributed computing has become increasingly common due to advances that have made both machine and network cheaper and faster. It is a collection of loosely coupled processor interconnected by communication network. So, what is the distributed system? Distributed system means multiple nodes hai jo ki physically to separate hoti hain but linked hoti hain with each other through a communication network. So ये एक कम्युनिकेशन नेटवर्क है. दिस इज द आर्किटेक्चर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम्स. सो दिस इज द कम्युनिकेशन नेटवर्क्स एंड दीज आर द नोड्स. यू कैन एड्रेस देम एज अ सिस्टम और एड्रेस एज अ नोड्स. ओके, सो ये जो नोड्स हैं ये एक्सेस करेंगी एनीथिंग फ्रॉम नेटवर्क बट ये जो होंगी ये आपस में डिपेंडेंट नहीं होंगी. दे आर इंडिपेंडेंट फ्रॉम ईच अदर. मतलब अगर बाई चांस नोड वन में कुछ प्रॉब्लम आया एंड द नोड गेट क्रैश तो नोड टू नोड फोर नोड थ्री को कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा. दे विल वर्क इंडिपेंडेंटली. अंडरस्टूड? सो सिंगल नोड कैन एक्सेस anything from network and they are sharing any kind of file, data or resources. ये जो nodes हैं ये एक communication network के साथ connected हैं and they can share any kind of file, data or resources. Okay, understood? And the meaning of this line, it is a collection of loosely coupled processor interconnected by communication network. Then we should firstly know what is loosely coupled processor. There are two type of processors. First is tightly coupled processors. Second is loosely coupled processors. Okay, so tightly coupled processors kya hote hain? These are the set of system in a particular set. They are dependent on each other. मीन्स अगर आप टाइटली कपल्ड की बात करेंगे तो दो नोड्स हैं, दो चार जितनी भी नोड्स हैं दे विल डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. और अगर दे आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर इफ नोड वन गेट क्रैश्ड तो जो उसके साथ और भी प्रोसेसर कनेक्टेड हैं दे ऑल विल गेट क्रैश्ड. दैट इज tightly coupled processor. Okay, so now what is loosely coupled processors? Loosely coupled processors are not dependent on each other. They are connected by a communication network but they are not dependent on each other. They can perform independently any type of task. They are connected through a network but
worked independently. Okay? So, simple term में distributed computing अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो क्या होगा, जो ये devices हैं ये physically तो आपस में interconnect नहीं है, physically एक जगह पे नहीं है, but नेटवर्क के थ्रू ये आपस में कनेक्टेड हैं. ओके, सो फॉर एग्जांपल नोड वन जो है कम्युनिकेशन नेटवर्क के साथ कनेक्टेड हुई. ओके, सो यूजिंग दिस कम्युनिकेशन नेटवर्क नोड वन कैन कम्युनिकेट विद नोड टू, नोड वन कैन कम्युनिकेट विद नोड थ्री, नोड वन कैन कम्युनिकेट विद नोड फोर. दे विल शेयर एनी टाइप ऑफ फाइल्स, एनी टाइप ऑफ डेटा, एनी टाइप ऑफ रिसोर्सेज. ओके, सो डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग इज अ कंप्यूटिंग कॉन्सेप्ट इन इट्स मोर जनरल सेंसेज रेफर्स टू मल्टीपल कंप्यूटर सिस्टम वर्किंग ऑन अ सिंगल प्रॉब्लम. अंडरस्टूड? इन डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग अ सिंगल प्रॉब्लम इज डिवाइडेड इन टू मैनी पार्ट्स and each part is solved by different computers as long as the computer are networked and they can communicate with each other to solve the problem. Okay, if done properly the computers perform like a single entity. So we can say that ye jo hame pure nodes dikh rahe hain ye alag alag physically alag alag jagah pe rakhe gaye hain but they कम्युनिकेट थ्रू अ सिंगल नेटवर्क. तो इसका मतलब अगर हम इसको अभी देख रहे हैं तो ये एक ही सिस्टम लग रहा है, एक सिंगल एंटिटी की तरह काम कर रहा है बट फिजिकली ये कहीं और रखे गए हैं. अंडरस्टूड? द डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल सॉफ्टवेयर कंपोनेंट दैट आर ऑन मल्टीपल कंप्यूटर्स बट रन एज अ सिंगल सिस्टम. दिस ऑल आर द डेफिनेशन, यू कैन राइट एनी डेफिनेशन ऑफ योर चॉइस. ओके, द कंप्यूटर दैट आर इन डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम कैन बी फिजिकली क्लोज टूगेदर एंड कनेक्टेड बाय अ लोकल नेटवर्क और दे कैन बी जियोग्राफिकली डिस्टेंट एंड कनेक्टेड बाय अ वाइड एरिया नेटवर्क. अंडरस्टूड? अगर आप छोटी कंपनी की बात करते हैं वहां पे आप लोकल नेटवर्क के थ्रू जो आपके सिस्टम्स हैं उनको लाइक कनेक्ट कर सकते हो. एंड इफ फॉर एग्जांपल एक सिस्टम इंडिया में है, एक सिस्टम किसी और कंट्री में है, तो उन सिस्टम को भी आप एक नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, दैट इज वाइड एरिया नेटवर्क. ओके, अ डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम अलाउ रिसोर्स शेयरिंग इंक्लूडिंग सॉफ्टवेयर बाय सिस्टम कनेक्टेड टू द नेटवर्क. Example of distributed systems or application of distributed computing are intranet, internet, www, world wide web, email, telecommunication network, telephone network and cellular networks. Okay? Okay, now the next topic is why are distributed computing system gaining popularity? Distributed computer system itne popular kyun ho rahe hain ki like maine aapko pehle bhi bola that we all have a subject on distributed computing system in engineering. Okay, so distributed computing system are popular because it has various function like this. Okay, so first function is resource sharing. Okay, what is resource sharing? Mean that the existing resources in a distributed system can be accessed or remotely accessed across multiple computers in the system. Computer in distributed system share resources like hardware. Like hardware mein aapka aa jayega disk and printer, software, files, window and data object and data. So resource sharing is equally divided into the system resources. Maan lijiye they are equally divided on the capacity and capability of the system. ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जो resources होंगे वो share होंगे according to the capability and capacity of the system. एक system की जितनी capability है और उसकी जितनी capacity है उसके according ही उसको resource दिए जाएंगे. लाइक अगर किसी system की capability कम है और उसको हम ज़्यादा resource दे देते हैं तो the system will get क्रैश. ठीक है, तो इसमें क्या होता है डिस्ट्रीब्यूटर सिस्टम में आपको सिस्टम को उसी की कैपेसिटी और कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग रिसोर्सेज जो होते हैं वो दिए जाते हैं. ठीक है, सो और जो रिसोर्सेज होते हैं आपके वो रिमोटली अक्रॉस द
वर्ल्ड वाइड, मतलब जहां तक आपका नेटवर्क है वहां तक वो शेयर हो सकते हैं, कितने नंबर ऑफ कंप्यूटर के अंदर भी. अंडरस्टूड? ठीक है. सेकंड पॉइंट इज फॉल्ट टॉलरेंस. फॉल्ट टॉलरेंस रेफर्स टू द एबिलिटी ऑफ द सिस्टम, कंप्यूटर नेटवर्क क्लाउड क्लस्टर, मतलब कितने भी कंप्यूटर्स हैं, जितने भी नेटवर्क्स हैं, क्लाउड कितने भी क्लस्टर्स बने हुए हैं, टू कंटिन्यू ऑपरेटिंग विदाउट इंटरप्शन व्हेन वन और मोर ऑफ इट्स कंपोनेंट्स फेल. ठीक है, जैसे कि हमने आर्किटेक्चर में देखा था, हम थोड़ा पीछे स्लाइड करके देखते हैं, ये वाले जो आर्किटेक्चर में हमने देखा था, अगर फॉल्ट टॉलरेंस का मतलब है, अगर मान लीजिए ये पूरे नेटवर्क में, ये वाले सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है, जब नोड वन में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है, तो भी हमारा जो नोड टू नोड फोर नोड थ्री है, ये जो है वो अपना सारा काम करेंगी. ये जो है एक सिस्टम के क्रैश होने की वजह से पूरा इनको कोई, इनका मतलब इनके ऊपर कोई इंटरप्शन नहीं आएगी, ये अपना काम जो भी वो कर रहे हैं दे विल कंटिन्यू देयर वर्क. ओके. थर्ड पॉइंट इज शॉर्ट रिस्पॉन्स टाइम एंड हाई थ्रूपुट. ठीक है. So, the system ability to handle high loads, in other words, the shorter response times and high throughput is the system ability to handle high loads. Shorter response time and high throughput का क्या mainly काम है? जब हमारे पास high loads आते हैं, तो जो response time होता है, वो कम होता है और throughput हमारी ज़्यादा अच्छी आती है. ठीक है? In other words, the number of tasks accomplished per unit time. The goal of the distributed computer system is to have the best possible performance. In distributed system, it gives shorter response time and high throughput. It can be achieved using replication resource sharing. ठीक है? Means, high load को भी ये बहुत easily handle कर जाता है given time के अंदर. जितना time हमें दिया है, अगर load ज़्यादा है, फिर भी वो जो है लोड को बहुत इजीली हैंडल कर लेता है. इसमें जो रिस्पांस टाइम होता है वो बहुत शॉर्ट होता है, क्योंकि हमारे पास रिसोर्स जो शेयरिंग हो रही होती है, उसकी रेप्लिकेशन हो रही होती है, जिसकी वजह से हमारी जो थ्रूपुट होती है वो हाई होती है और हमारी जो एंड परफॉर्मेंस होती है वो काफ़ी अच्छी आती है. ठीक है, समझा? इसका मतलब वही है कि अगर हमें हाई लोड, इसमें डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में अगर हाई लोड भी है तो भी उसकी एबिलिटी ऐसी होती है कि वो उसको बहुत ईजिली हैंडल कर लेता है. उसका जो रिस्पांस टाइम होता है दैट इज़ वेरी शॉर्टर एंड द थ्रूपुट विल बी वेरी हायर एंड द परफॉर्मेंस, जो बेस्ट परफॉर्मेंस होगी वो एंड में हमें रिसीव होगी. ओके. एंड द परफॉर्मेंस विल बी गुड इफ resource sharing will be there. Okay, after that high reliability refers to the degree of tolerance against error and component failure. Multiplication of the storage devices and processor in a distributed system allow maintenance of multiple copies of critical information within the system. Reliability denotes the ability of the distributed system to deliver its services even when one or several of its software or hardware components fails. Means, error and failure के लिए tolerance power बहुत अच्छी होती है. इसका मतलब क्या है कि हमें कोई भी service अगर provide करनी है और उसमें से अगर हमारा कोई software या hardware component fail भी हो जाए तो भी हम जो अपनी सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि जो हमारे सिस्टम्स हैं, जो हमारे कंपोनेंट्स हैं वो इंडिपेंडेंट है. दे आर कनेक्टिंग बाय अ कम्युनिकेशन नेटवर्क बट दे हैव देयर ओन मेमोरी, देयर ओन प्रोसेसर एंड दे वर्क इंडिपेंडेंटली. अंडरस्टूड? मींस हमारे जो भी कंपोनेंट्स होंगे, अगर एक कंपोनेंट में कुछ प्रॉब्लम भी आ गया तो हमारा सिस्टम जो है वो इतना रिलायबल है, सो ही कैन डिलीवर इट्स सर्विसेज इवन व्हेन वन और सेवरल ऑफ इट्स सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर कंपोनेंट्स फेल. अंडरस्टूड? आफ्टर दैट द पॉइंट इज एक्सटेंसिबिलिटी एंड इंक्रीमेंटल ग्रोथ. व्हाट डज इट मीन? Extensibility and incremental growth.
is it's easy to add extra hardware and software as need arises. Open distributed systems are designed with the property of extensibility and incremental growth. Means एक सिस्टम है, एक नेटवर्क है पूरा, अगर हमें उसमें नीड लग रही है कि हमें कुछ एक्स्ट्रा लाइक कंपोनेंट उसमें ऐड करने चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा हार्डवेयर ऐड करने चाहिए, तो डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में हमें ये फैसिलिटी प्रोवाइडेड है दैट वी कैन ईजी ऐड एक्स्ट्रा हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर एज नीड्स अराइज. ओके, जब भी किसी सॉफ्टवेयर की नीड आती है कि हमें ये ऐड करना पड़ेगा, देन वी कैन ईजिली ऐड इन डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम. Okay, after that, the last point is concurrency. Concurrency, as the name implies, you can execute multiple activities at same time. Okay, so here you can see concurrency is a property of system representing the fact that multiple activities are executed at same time. The concurrent execution of the activity take place in different components running on multiple machine as a part of distributed system. In layman term, concurrency का क्या मतलब है? जब एक चीज़ को बहुत सारी चीज़ों को एक सेम टाइम पे हम एग्जीक्यूट कर पाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड concurrency. एंड डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में, जैसे कि हमने पहले भी बताया, बहुत सारे काम एक ही टाइम पे किए जा सकते हैं. हर एक जो भी नोड है वो अपना इंडिपेंडेंटली काम कर सकती है बिकॉज दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन ईच अदर एंड दे आर कनेक्टेड थ्रू अ कम्युनिकेशन नेटवर्क. दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन each other. Understood? Okay, the next topic is difference between DOS and centralized system. Okay, so using this picture I can explain you what is the centralized system and distributed system. Okay, so using this picture you can see this is centralized system and this is distributed system. Centralized system are the systems that use client server architecture when one or more client node are directly connected to the central server. Here you can see that all the nodes are connected to a server, means they are dependent on each other, they are dependent on server, they are fully dependent on server. So if something happened to this node or server, then everything will be crashed. Means if N1 get crashed, then N5 will not work. Okay? In distributed system, a distributed system is a collection of independent computer that appears to its user as a single coherent system. Centralized system bhi ek single system aapko display hota hai. Distributed system jo aapko dikhai deta hai, इट अपियर्स एज अ सिंगल कोहरेंट सिस्टम, बट इसके जो नोड्स होती हैं दे आर इंडिपेंडेंट, दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. एवरी नोड हैज इट्स ओन मेमरी एंड इट्स ओन प्रोसेस, दे आर कनेक्टेड यूजिंग दिस नेटवर्क. बट इफ समथिंग हैपन टू नोड वन, देन देयर इज नो इफेक्ट ऑन नोड टू, नोड सिक्स, नोड फाइव एंड नोड थ्री. ओके, एंड दे आर sharing resources with each other, they are sharing the data, they are sharing the files, means they are sharing everything with each other, but they work independently and it appears as a coherent system, as a single coherent system. But condition aisi ho sakti hai that node 1 is present in India and node 5 is present in US, बट हमें जो डिस्प्ले हो रही है दैट इज डिस्प्लेड एज अ सिंगल कोहरेंट सिस्टम. अंडरस्टूड? आफ्टर दैट डिफरेंस बिटवीन डिफरेंस इज कंटिन्यूड बिटवीन सेंट्रलाइज सिस्टम एंड डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम. सो फॉल्ट टॉलरेंस नॉट एप्लीकेबल. फर्स्ट पॉइंट इज फॉल्ट टॉलरेंस इज नॉट एप्लीकेबल. व्हाई? बिकॉज दे आर इंटरकनेक्टेड और दे आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. सो इफ node 1 get crashed, then whole system will get crashed. Understood? But in distributed system, if one service, one software, one hardware got crashed, then there is no effect on other nodes because they work independently,
they are not dependent on each other. Okay? After that, the point is scalability. Scalability is not possible because it's capable for single system. Understood? After that, in distributed systems, scalability is possible because you can expand your network to number of systems. Okay? After that, the less possibility to maintain backups. If the central server fails, then there is no backup. All data will be erased because every system is depend on the server. So if server gets failed, then there is no less if the server gets failed, then there is no backup. All the data will erased. Matlab, अगर आपके सिस्टम में से अगर आपका जो सेंट्रलाइज सिस्टम है आपका कोई भी सिस्टम है दैट इज कनेक्टेड टू द सेंट्रल सर्वर ओके और अगर आपका सर्वर ही क्रैश हो जाता है सर्वर ही फेल हो जाता है तो कोई भी डेटा जो है वो नहीं बचेगा क्योंकि जो भी बैकअप था वो सर्वर के ऊपर था और ऑल द डेटा विल बी इरेज्ड बट इन डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम द वर्कलोड कैन बी शेयर्ड ओवर मल्टीपल मशीन्स as each node possesses enough processing power this reduces our overloading of single machine jaise ki maine aapko previous slide mein bhi bataya ki resource sharing hoti hai distributed system mein har ek cheez jo hoti hai wo machine mein each node ke processing power ke upar hi usko share kiya jata hai usko overload nahi kiya jata अगर उसकी कैपेसिटी जितनी है उसको उसके अकॉर्डिंग ही रिसोर्स जो होगा वो एलोकेट होगा उसको उससे ज़्यादा रिसोर्स एलोकेट नहीं होगा अदरवाइज जो मशीन है वो क्रैश हो जाएगी एंड जो भी आपका प्रोसेस है वो फिनिश होगा तो इसीलिए इसमें क्या होता है कि आपको जो वर्कलोड होता है वो रिसोर्स शेयरिंग जो होती है डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में वो अकॉर्डिंग टू और द कैपेसिटी एंड द कैपेबिलिटी ऑफ द सिस्टम के अकॉर्डिंग होती है ठीक है ओके जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम सो व्हाट इज डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम अ डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ सिस्टम सॉफ्टवेयर ओवर अ कलेक्शन ऑफ इंडिपेंडेंट नेटवर्क कम्युनिकेटिंग एंड फिजिकल सेपरेट कम्युनिकेशन नोड सो एज वी डिस्कस अर्लियर व्हाट इज डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम दे आर इंडिपेंडेंट नेटवर्क कम्युनिकेशन सिस्टम विच आर सेपरेटेड फिजिकली बट connected through a communicational nodes same implies to distributed operating system a distributed operating system is a system software over a collection of independent network communicating and physically separate communication nodes okay a distributed operating system it is a advancement in the technological world of computers furthermore they are being accepted utilized all over the world so one of the main advantageous characteristics of these system are that they provide great pace so the distributed systems are used worldwide as discussed earlier what if one node is situated in India then second node can be in US but they will be connected through a network okay so a DOS is a system which contain multiple component located on the different machines understood which coordinate and communicate actions in order to appears as a single coherent working system to the user theek hai isme kya hai geographically bahut sari machines hain physically wo alag alag jagah pe rakhi hui hain बट इट अपीयर्स एज अ सिंगल कोहरेंट वर्किंग सिस्टम उसको देख के ऐसा लगेगा आपको कि ये एक ही सिस्टम है बट दे एक्चुअली आर नॉट ऑन सेम साइड दे कैन बी ऑन डिफरेंट डिफरेंट साइड्स बट दे कैन बी कम्युनिकेट और दे कैन बी कनेक्टेड थ्रू अ कम्युनिकेशनल नेटवर्क ओके अ डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम आर सिस्टम विच मॉडल बाय where distributed application are running on multiple computer linked by communication okay processor in DOS communicate with each other through various communication lines like high speed buses kya hoti hai a mechanism that transfer data between component inside a
कंप्यूटर. नाउ मैं आपको सिंपल टर्म में समझाती हूँ. डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम जो होते हैं वो कलेक्शन ऑफ ऑटोनॉमस कंप्यूटर सिस्टम होते हैं और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं, करने में कैपेबल होते हैं. लाइक दे कैन कम्युनिकेट विथ ईच अदर वेरी इजली बिकॉज दे आर इंडिपेंडेंट. ओके, इन सिस्टम में प्रोसेसर कोई मेमोरी कोई क्लॉक शेयर नहीं करता है क्योंकि उनकी अपनी लोकल मेमोरी होती है. वो एक कम्युनिकेशन लाइन के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं, जैसे कि आपकी हो गई हाई स्पीड बसेस, आफ्टर दैट और टेलीफोन लाइंस. ठीक है, इन सिंपल टर्म्स में मैं आपको बताती हूँ कि लाइक जो डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कलेक्शन ऑफ इंडिपेंडेंट नेटवर्क का, और वो कम्युनिकेट करते हैं एक दूसरे के साथ हाई स्पीड बसेस के थ्रू. ओके, बहुत सिंपल है. डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम का मतलब ये नहीं है कि ऑपरेटिंग सिस्टम अलग अलग है. नो, कि ऑपरेटिंग सिस्टम आपका डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, नहीं. डिस्ट्रीब्यूट जो हुआ है वो नेटवर्क के अंदर, यानी कि आपकी जो सिस्टम्स हैं दे आर सेपरेटेड. दे हैव देयर ओन मेमोरी, दे हैव देयर ओन प्रोसेसर्स, दे हैव देयर ओन डिस्क, बट दे कैन कम्युनिकेट थ्रू अ सेम नेटवर्क. दे कैन शेयर देयर रिसोर्सेज, दे कैन शेयर एनी फाइल्स. ओके, सो दिस इज डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम. अ डॉस इन्वॉल्व अ कलेक्शन ऑफ ऑटोनॉमस, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया, विच आर एबल टू कम्युनिकेट विथ ईच अदर थ्रू लैन वैन. लैन इज लोकल एरिया नेटवर्क, वैन इज वाइड एरिया नेटवर्क. ओके, द सिस्टम एज मैंशनड अबव इनकॉर्पोरेट वेरियस ऑटोनॉमस इंटरकनेक्टेड कंप्यूटर दैट कम्युनिकेट विद ईच अदर यूजिंग अ शेयर्ड कम्युनिकेशन नेटवर्क. Furthermore, they are an independent system that possesses their own memory unit and CPU. As discussed earlier, मैंने आपको पहले भी बताई ये चीज़ कि उनकी अपनी memory होती है, अपने processors होते हैं, अपनी disk होती है. ठीक है, one of the big advantage of working with DOS is that it always possible that one user can access the file or software which they require and utilize them. However, in reality, these files are present on another system networks. Okay. मैंने आपको जब हमने डिस्ट्रीब्यूटर सिस्टम जो है वो डिस्कस किया था उसमें पहले आपको मैंने बताया था दैट रिसोर्स शेयरिंग जो है वो मेन जो डॉस का एक फंक्शन होता है. इसमें क्या होता है कि आपका जो सिस्टम है, अगर आपका एक सिस्टम इंडिया में है एंड अदर सिस्टम इज़ इन US, तो आप रिसोर्स को ईजिली एक्सेस कर सकते हैं. आपको कोई डेटा नेटवर्क से चाहिए या उस सिस्टम से चाहिए, आप नेटवर्क के थ्रू उसको ईजिली एक्सेस कर सकते हो. ठीक है, आफ्टर दैट आप आर्किटेक्चर देख सकते हैं. सेम आर्किटेक्चर है डिस्ट्रीब्यूटर सिस्टम एंड डिस्ट्रीब्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम का. लाइक ये कम्युनिकेशन नेटवर्क के साथ आपका वर्क स्टेशन कनेक्टेड है, फाइल सर्वर भी उसी के साथ कनेक्टेड है, DB सर्वर भी उसी के साथ कनेक्टेड है, वर्क स्टेशन 2 भी उसके साथ कनेक्टेड है, नोड उसके साथ कनेक्टेड है. मीन्स अगर आपको इस फाइल सर्वर से किसी वर्क स्टेशन को, किसी नोड को, कुछ इस फाइल सर्वर से कोई फाइल चाहिए, तो ये भी उसको एक्सेस कर सकता है, दूसरा भी उसको एक्सेस कर सकता है. मतलब ये सभी जो हैं ये एक कम्युनिकेशन नेटवर्क के साथ कनेक्टेड हैं. अगर आपको उसको डेटाबेस से कुछ एक्सेस करना है, इसको इस टर्मिनल को इस डेटाबेस से कुछ एक्सेस करना है, तो वो इजिली यहाँ से भी इसको एक्सेस कर सकता है. सेम चीज़ ये वाला भी इसके साथ एक्सेस कर सकता है. मींस रिसोर्स शेयरिंग होती है. कोई भी सिस्टम जो होता है वो नेटवर्क से कोई भी डेटा जो है वो एक्सेस कर सकता है. ठीक है, आफ्टर दैट इन डिस्ट्रीब्यूटेड आर्किटेक्चर कंपोनेंट आर प्रेजेंट ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म एंड सेवरल कंपोनेंट कैन कॉर्पोरेट विद वन अनदर ओवर अ कम्युनिकेशन नेटवर्क इन ऑर्डर टू अचीव अ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव ऑफ गोल. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, ये जो कंपोनेंट्स है, ज़रूरी नहीं है कि ये कंपोनेंट जो है वो हमारा इधर जो टर्मिनल पड़ा है इसके साथ ही पड़ा हो सकता है. जो हमारा फाइल सर्वर हो वो किसी और जगह पे हो, हमारा जो नोड हो या जो वर्क स्टेशन हो किसी और जगह पे हो, तो अगर उसको फाइल सर्वर को एक्सेस करना है तो वो ये कम्युनिकेशन नेटवर्क के थ्रू उसको इजीली एक्सेस कर सकता है. ठीक है, ऑल द सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर कंपाउंड्स आर लोकेटेड रिमोटली. मैंने आपको पहले बताया, हमें देखने में ऐसा लगेगा कि सिस्टम जो है वो एक ही जगह पे है, बट जो एक्चुअल जो हमारी नोड्स होती हैं वो रिमोटली कहीं भी हो सकती हैं. और वो कम्युनिकेट कैसे करेंगी? मैसेज पास करके. दे कैन पास मैसेजेस टू ईच अदर. ओके, वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम इज रिसोर्स शेयरिंग. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला, रिसोर्सेज आर मैनेज बाय सर्वर एंड क्लाइंट यूज दिस रिसोर्सेज. ठीक है,
जो भी रिसोर्स आपके रिसोर्सेज होंगे उनको सर्वर मैनेज करेंगे एंड जो क्लाइंट है उनको यूज़ करेंगे। क्लाइंट जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आपका सर्वर यहाँ है तो रिमोटली क्लाइंट उस मैसेज को कहीं से भी बैठ के रिमोटली उसको एक्सेस कर सकता है, ठीक है। आफ्टर दैट आर डॉस रन ऑन नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट साइट विच आर कनेक्टेड थ्रू अ कम्युनिकेशन नेटवर्क, हाउ एवर इट इज पोर्ट्रेट टू द यूजर दैट रन देयर ओन ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। सो ये नंबर्स ऑफ डेफिनेशंस हैं, आप कोई भी डेफिनेशन इसमें अपने एग्जाम में लिख सकते हो, कुछ भी आप यूज कर सकते हो जो आपको ईजी लग रही है। इसीलिए मैंने आपको मल्टीपल ये डेफिनेशंस दी हैं ताकि जो आपको सबसे ईजी लगे यू कैन यूज दैट और अपने एग्जाम में उसको लिख सको, ठीक है। आफ्टर दैट ये था हमारा आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में हम पूरा अभी डॉस का पूरा सिलेबस कंप्लीट करने वाले हैं, और आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। सो टिल देन, बाय, टेक केयर।